अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के निर्देशानुसार काराला ब्लॉक के कांग्रेस कमेटी के जो कार्यकर्ता हैं यहाँ के जो पदाधिकारी हैं उनसे रूबरू होने आए अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने गुजरात में एक कार्यक्रम शुरू किया है संगठन सर्जन अभियान जिला अध्यक्ष के गठन और दूध स्तर पर कांग्रेस पार्टी को कैसे मजबूत किया जाए इसके बारे में कांग्रेस के पदाधिकारी कार्यकर्ताओं से सुझाव उनके होकर हाईकमान को तो अवगत करवाएंगे क्योंकि तो कांग्रेस पार्टी इस देश के गुलामी से आज़ादी में लाने के लिए कांग्रेस के अगुवाई में गुजरात से यहाँ ये आंदोलन शुरू हुआ सरदार वल्लभ भाई पटेल महात्मा गांधी पंडित नेहरू जी ने ये आज़ादी की जो किरण जगह जागृत करके पूरे देश में इसको फैलाया हमारा मुल्क आजाद हुआ कांग्रेस का काम केवल सरकार चलाना ही नहीं है कांग्रेस के लोग ये चाहे कांग्रेस पार्टी का ये रहा है देश एक रहे अखंड रहे शांतिपूर्ण रहे सद्भाव में रहे और हमारा संविधान के अनुसार शासन चले वर्तमान में जो भाजपा सरकार है केंद्र में नरेंद्र मोदी गुजरात में भाजपा सरकार ये संविधान खतरे में है सद्भाव बिगड़ रहा है ये फोनों की राजनीति करते हैं इन्होंने प्रतिपक्ष के तमाम नेताओं को प्रोत्साहित तो करने का काम किया है यदि इनकम टैक्स सी बी आई बड़े बड़े धन्य सेठ उद्योगपतियों तो, को लाभान्वित करने का काम किया है जिस तरह से इस मुल्क में आम गरीब आदमी आम किसान की खून पसीने की कमाई उन्हें दो दो लाख करोड़ रुपए आप बड़े उद्योगपतियों के माफ कर देना किसान जब एमएसपी की बात करें 700-800 किसान बलिदान हो गए तो इस देश में कांग्रेस कार्यकर्ताओं का एक कर्तव्य बनता है कि मोदी जी को मोदी जी के ही राज्य में कांग्रेस पार्टी आम आदमी के साथ कंधे से गंदे मिलाकर इनको यहां से विदा करेगी देश में मोदी जी को विदा करेगी और संविधान के अनुसार देश का शासन चले इस बात के लिए हम यहां सब लोगों से राय मुसरा करने आए और इनसे दूर होने आए राहुल गांधी

જાય અને ત્યાંના સામાન્ય લોકો સામાન્ય કોંગ્રેસના કાર્યકરો જે દર્દ્યો હોય ત્યારે લડતા હોય છે અને મહેનત કરતા હોય છે એ ગામે ગામ અને તમામ કાર્યકરોને વાત સાંભળી અને ગામ ગામના શહેરના સામાન્ય કોંગ્રેસ પાર્ટીના કાર્યકરો નક્કી કરે કે જિલ્લાનો પ્રમુખ કેવો હોવો જોઈએ અને આ વાત થઈ અને એ દિલ્હી લઈને જશે અને ત્યાં રાહુલ ગાંધીજી દ્વારા ઇન્ટરવ્યુ થઈ અને જિલ્લા પ્રમુખ